हेलो दोस्तों, वेलकम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ अच्छा होंगे दोस्तों। मेरे पास देखिए एक 4440 एक एम्पलीफायर रिपेयर होने के लिए आए हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसको इस जगह पे देख सकते हो दोस्तों। इस पे हम लोग का फॉल्ट क्या है, एक चैनल था हम लोग का आवाज निकल रहा है, लेकिन एक चैनल था हम लोग का आवाज नहीं निकल रहा दोस्तों, ठीक है। जो कस्टमर जो बता रहा था, मैंने इसको अभी भी चेक नहीं किया, मैं इसको खोल के भी नहीं देखा हूँ दोस्तों, ठीक है। इस पे हम लोग किया हुआ है ना नहीं पता नहीं, लेकिन तो देखिए दोस्तों, चलिए सबसे पहले आपको इस जगह पे दिखाऊंगा इसको चला के, ठीक है। तो आपको इस जगह पे लाइव प्रूफ आपको इस जगह पे रिपेयर करना सिखाऊंगा। यदि इस पे यदि नहीं चलेगा तो भी आपको रिपेयर करना सिखाऊंगा, लेकिन ठीक है। तो इसको मैं देखिए 12 वोल्ट, ये हम लोग का देखिए बैटरी से चलने वाला है, लेकिन ठीक है। तो इसको मैं बैटरी से ही इसको चलाऊंगा, लेकिन मेरे पास एडेप्टर है। तो एडेप्टर जो हम लोग का 12 वोल्ट जो आउटपुट जो जहाँ से कर रहा है, तो वहीं पर इस जगह पे मैं लगा दूंगा ये, ठीक है दोस्तों। और इस जगह पे आपको दिखाऊंगा, चलिए मैं इसको एडेप्टर में मैं लगा लेता हूँ। तो ये रहा हम लोग का एडेप्टर। तो इस पे देखिए लाइट आ चुका है, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको मैं रखता हूँ और इस पे आपको एक स्पीकर लगा के दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, एक चीज कहना चाहूंगा इस जगह पे। देखिए यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। क्यों, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने के में, ठीक है। तो चलिए मैं एक चैनल पे इस जगह पे लगा लेता हूँ एक, कोई सा भी कलर नहीं डिफरेंस होगा। अब जैसे चाहें वैसे लगा सकते हैं। अब इसको मैं एफएम मोड पे रखता हूँ, चलिए ठीक है। ये हम लोग का एफएम मोड पे हो गया। चलिए मैं इसको फुल साउंड कर देता हूँ। सभी सभी फुल साउंड है, ठीक है। इस जगह पे देख सकते हैं, तो कोई भी साउंड इस जगह पे है नहीं, ठीक है। आपको इस जगह पे सुनाई दे रहा, लेकिन ठीक है। तो देखिए, ठीक है, इस जगह पे सुनाई आपको दे रहा है, कोई बात नहीं। तो इस चैनल पर हम लोग का निकल रहा है। तो ये हम लोग का कौन सा चैनल है, ये हम लोग का ए प्लस, सॉरी ए प्लस बोलते हैं हम लोग का ये कुछ भी लिखा नहीं है, ठीक है। और किसी किसी पे हम लोग का लिखा हुआ रहता है ए और बी, ठीक है। तो चलिए इसको खोलेंगे, तो इसको सब साइड मैंने इसको खोल दिया है। चलिए मैं इसको खोलूंगा इस जगह पे, देखिए तो इस पे हम लोग का इस जगह पे हम लोग का कैपेसिटर इस जगह पे फटा हुआ है, ठीक है। इस जगह पे देख सकते हैं। तो ये हम लोग का कैपेसिटर कितना वोल्ट का है, इस जगह पे 16 वोल्ट का कैपेसिटर है दोस्तों, ठीक है। ये कोई बात नहीं, इस जगह पे ये 16 वोल्ट का कैपेसिटर है। कितना ये वो देखना पड़ेगा। कोई बात नहीं दोस्तों। तो इस जगह पे हम लोग का 16 वोल्ट इस जगह पे दिखाई दे रहा, लेकिन इसका जो एम एफ डी बा ईओएफ इसको जो है इस जगह पे तो मतलब दिखाई नहीं दे रहा सही से, ठीक है। तो वो भी आपको देखना पड़ेगा सही से। चलिए मैं इसको 16 वोल्ट का मैं एक कैपेसिटर लगा दूंगा, लेकिन इस जगह पे, ठीक है। तो इसको हम लोग का एक कोई सा भी 4440 पे एक बार देख लेना बा, इसका जगह पे जो हम लोग का ये जो 2 नंबर इस जगह पे हो सकता है, तो ये हम लोग को हो सकता है, ठीक है। चलिए इसको खोलेंगे और इसका जो धूल मिट्टी इसको पहले साफ करना पड़ेगा। हम लोग का बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा और देखने पे भी, ठीक है। चलिए मैं इसको साफ कर लेता हूँ दोस्तों। मैंने साफ कर लिया दोस्तों, ठीक है। इस जगह पे देख सकते हो। चलिए मैं इसको जो बोर्ड है, इसको बोर्ड को मैं इस जगह पे ओपन करूंगा और ओपन करके ही देखूंगा इस जगह से कहाँ से फॉल्ट आ रहा है। ये हम लोग का देखिए एक कैपेसिटर तो इस जगह पे खराब हुआ है, फट गया। तो इसको कैपेसिटर लगाना पड़ेगा इस जगह पे हम लोग का, इसलिए हम लोग का आउटपुट नहीं हो रहा। देखिए तो ये हम लोग का फॉल्ट आता है कहाँ से, आपको वो भी बता देता हूँ, ठीक है। मान के चलो, स्पीकर का जो वायर है इस जगह पे यदि एक दूसरे से यदि टच यदि हो जाए, तब हम लोग का आईसी खराब होगा, नाल हम लोग का कैपेसिटर खराब होगा दोस्तों, ठीक है। ये आपको इस जगह पे बता देता हूँ, लेकिन ये आपको दोनों ही देखने को मिलेगा ज्यादातर। तो इस पे फॉल्ट है, मतलब ये चैनल नहीं चल रहा, ये वाला चैनल, ये चैनल नहीं चल रहा, मतलब ये हम लोग का आईसी खराब हो सकता है दोस्तों, ठीक है। ये वाला आईसी, तो इसको मैंने तो पहले ये जो
देखिए तो मैंने एक आईसी लगाया था, पता मैंने भूल भी चुका हूँ, लेकिन कौन सा आईसी लगाया था, ये आईसी लगाया था ना, यही वाला आईसी लगा था, लेकिन पता नहीं है दोस्तों। ठीक है, पहले वीडियो देखना पड़ा तब मैं इसको बता पाऊंगा। तो इस जगह पे चलिए, इस जगह पे आईसी खराब हुआ, मतलब सही मैंने आईसी लगाया था, लेकिन अभी आईसी खराब हो चुका, तो इसको रिपेयर करेंगे। तो इसको कैसे रिपेयर करेंगे दोस्तों, देखिए सबसे पहले एक बार मैं वोल्टेज चेक कर लूंगा, इस पे हम लोग का वोल्टेज आ रहा है ना नहीं। ठीक है, कितना नंबर पिन पे आपको वोल्टेज आना चाहिए वो भी आपको बताऊंगा। ठीक है, चलिए तो इस जगह पे देखिए, आपको इस जगह पे बताता हूँ। तो इस जगह से हम लोग का वोल्टेज आएगा, देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है, 10 11, 11 नंबर पिन हम लोग का 12 वोल्ट का होगा दोस्तों। ठीक है, यदि इस पे यदि 12 वोल्ट यदि ना आए, तो तब जाकर आप इस जगह पर देख सकते हैं इसका जो प्रिंट वगैरह जो जो आपको रेजिस्टेंस वगैरह व जंपर वगैरह लगा हुआ रहता है, वो आप इस जगह पे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो इस पे यदि इस प्रिंट पे यदि आ रहा है 12 वोल्ट, तो आपको डायरेक्टली आपको आईसी चेंज कर देना। ठीक है, तो ज्यादातर हम लोग का आईसी से ही हम लोग का फॉल्ट निकल कर आता है दोस्तों। ठीक है, आपको इस जगह पे बता देता हूँ लेकिन। ठीक है, चलिए तो इसको मैं क्या करूंगा, इसको तो मतलब डिसोल्डिंग करना पड़ेगा इसका। तो इसको मैं सही से मैं रखना चाहूंगा, इसको तो हो नहीं रहा है ना। चलिए मैं इसको घुमा लेता हूँ दोबारा से, इसको नहीं हो रहा, मैं मतलब प्लेस नहीं मिल रहा। चलिए मैं इसको, नहीं होगा, एक बार इसको मैं निकालता हूँ। देखिए इसका वायर भी निकल गया, कोई बात नहीं। ठीक है, इस जगह पे आपको दिखाई नहीं दे रहा, इसका वायर इस जगह पे टूट गया। ठीक है, इस जगह से हम लोग का स्विच के साथ था। चलिए मैं इसको तो कनेक्शन कर लूंगा, देखिए ये भी टूट गया। ठीक है, कोई बात नहीं, ये टूट गया तो ये खराब हो गया था वायर, इसलिए हो सकता है। तो इसको मैं ऐसे रखना चाहूंगा, इसलिए मैं इसको प्लेस कर रहा था मतलब। ठीक है, तो चलिए मैं इसको क्या करूंगा, एक बार मैं आपको पहले बोल रहा था इस जगह पे वोल्टेज चेक करवाने के लिए, तो मैं एक बार वोल्टेज चेक कर लूंगा, तब जाके इसको, तो इसको मैं सप्लाई देता हूँ अब। तो एक ग्राउंड मैं करूंगा, इस जगह पे ये ग्राउंड है, और इस जगह पे सही से वोल्टेज नहीं आ रहा है इस जगह पे। ओह सॉरी सॉरी सॉरी, इस जगह पे सही से वोल्टेज आ रहे हैं। इस जगह पे कितना वोल्ट है, इस जगह पे 10 वोल्ट है दोस्तों। ठीक है, इस जगह पे देखिए हम लोग का 10 वोल्ट इस जगह पे दिखा रहा है। ठीक है, तो ये हम लोग का 10 वोल्ट है, तो मतलब ये हम लोग का सही है। तो इस जगह पे मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, इस पे भी हम लोग का 10 वोल्ट आ रहा है। ठीक है, और इस फिगर के इस जगह पे, ठीक है, इस जगह पे देख सकते हैं जो सही जो अच्छा आईसी जो है, उस जगह पे देखिए ये हम लोग का सही, मतलब इस जगह पे 5 वोल्ट आ रहा है, मतलब स्पीकर के वायर पे। एक मैं आपको ग्राउंड पे इस जगह पे रखा हूँ। ठीक है, और मल्टीमीटर पे देखिए, और जो स्पीकर का जो नेगेटिव पॉजिटिव जो है इस जगह पे देखिए, ये हम लोग का 5 वोल्ट, ये हम लोग का 5 वोल्ट मतलब। ठीक है, इस जगह पे देख सकते हैं। और जो हम लोग का आईसी जो खराब हुआ है, उस जगह पे कोई भी वोल्टेज इस जगह पे है नहीं, मतलब। ठीक है, इस जगह पे देख सकते हैं। ठीक है, इसको चलिए, तो इसको मैं डायरेक्टली इसको आईसी चेंज करूंगा। तो इसको मैंने आपको पता दिया कि, लेकिन ऐसे ही हम लोग का आईसी चेंज मतलब चेक होता है दोस्तों ज्यादातर। अब इस जगह पे किसी तरह से फॉल्ट आ सकते हैं मतलब। ठीक है, चलिए मैं इसको निकाल लेता हूँ इस आईसी को, तब जाकर आपको इस जगह पे वीडियो का दिखाऊंगा। ठीक है, तो दोस्तों मैंने इस जगह पे डिसोल्ट कर लिया है दोस्तों। ठीक है, दोस्तों चलिए इसको मैं इस जगह से इसको निकालूंगा। तो इसको स्क्रू जो है, ठीक है, तो आपको चारों स्क्रू को इस जगह से खोलना पड़ेगा लेकिन। तो इसको मैं साइड पर रखता हूँ स्क्रू। ठीक है, तो ये हम लोग का, मैं बाद में इसको तो लगाना पड़ेगा।
तो इस कैपेसिटर को मैंने इस जगह से निकाल लेता हूँ। चलिए, कौन सा है ये वाला। ये जो दोस्तों, ये जो बोर्ड है ना, इसे बहुत मतलब खराब हो चुका है ये बोर्ड, मतलब 3-4 बार ज्यादा से, इसे बहुत बार इसका जो आईसी का जो प्रिंट है ना, ये बहुत बार इसी पे निकला है मतलब। देखिए इसका आईसी का प्रिंट, इसको क्या करना पड़ेगा वो भी आपको बताऊंगा, यदि ऐसा यदि आपको जो पास यदि फॉल्ट आ जाए तो ठीक है। तो चलिए मैं आईसी लेता हूँ। तो ये रहा आईसी, ठीक है। तो एक ही आईसी मैं इस जगह पर लगाऊंगा। और इस जगह पे एक कैपेसिटर भी लगाना पड़ेगा। तो चलिए मैं इसको कोई सा भी दूसरा बोर्ड से मैं इसको खोल के लगाना पड़ेगा। अब आपके पास यदि रहे तो उस जगह पे लगा सकते हैं। तो ये हम लोग कितना वोल्ट का है, तो एक बार मैं इसको देख लेता हूँ। तो इस पे ये वाला कैपेसिटर है। तो ये वाला कैपेसिटर हम लोग का कितना वोल्ट का है, 16 वोल्ट दोस्तों, 100 यूएफ का, ठीक है। यही मैं लगा लेता हूँ। तो दोस्तों ये रहा कैपेसिटर, ठीक है। चलिए मैं इसको नेगेटिव और पॉजिटिव के हिसाब से इस जगह पे मैं फिक्स करूंगा। तो आपको जितना मैंने बोला है, ठीक है, 16 वोल्ट 100 यूएफ का इस जगह पे कैपेसिटर ये वाला है। तो इस जगह पे हो गया। इस जगह पे हो गया, ठीक है। तो इसको मैं पहले हीट सिंक कसूंगा, तब जाके इस जगह पे पीछे की साइड से मैं सोल्डिंग करूंगा, ठीक है। सोल्डिंग कैसे मैं करूंगा वो जगह पे देख सकते हैं। चलिए इस जगह पे क्या करूंगा, इस जगह पे जो हीट सिंक जो पेस्ट होता है दोस्तों, वही इस जगह पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको इस जगह पे नेक्स्ट नहीं, 2 दिन पहले मैंने आपको वीडियो पे बताया था, ये आपको हीट सिंक यदि पेस्ट नहीं लगाना है तो ये हम लोग का खराब हो सकता है आईसी, लेकिन ठीक है। तो दोस्तों ये रहा हीट सिंक पेस्ट, और चलिए मैं इसको दोनों ही आईसी पे लगा लूंगा। तो पहले तो कौन आईसी इस जगह पे लगाया था, तो इस जगह भी मैं लगा लेता हूँ।
ठीक है, तो देखिए इस जगह पे, इसको मैं इस जगह पे स्क्रू को कस दूंगा। आपको यदि वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करें, कमेंट करें ना भूले, ठीक है। ये न्यू टेक्नीशियन मतलब जो न्यू टेक्नीशियन जो है वो जगह आपको ये वीडियो हेल्पफुल होने वाली है, लेकिन उसको ठीक है। अब आप सीखना भी चाहते हैं तो इस वीडियो को देख के आसानी से सीख के रिपेयर कर सकते हैं। ये हम लोग का होम थिएटर है, और इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो है, उस जगह पे जाके देख के सीख भी सकते हैं और भी वीडियो। तो आपको अच्छा से टाइट करना है, ये चारों स्क्रू को लूज नहीं रखना है, जितना सकेगा उतना टाइट कर देना। ये हो गया दोस्तों, ठीक है। अब चलिए इसको मैं, जहाँ जहाँ जो इसका जो ट्रैक है, ठीक है, तो वहीं वहीं मैं इसको इस जगह पे सोल्डिंग कर दूंगा, इसका आईसी का जो प्रिंट है उसका बेंड करके, ठीक है दोस्तों। लेकिन इस पे थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन आपको इस जगह पे बता देता हूँ, ठीक है। ये आपको देख देख का इसी को इस जगह पे सोल्डिंग करना पड़ेगा। जैसे हम लोग का ये जो प्रिंट है, इस प्रिंट का कोई भी काम नहीं है, ठीक है। जो हम लोग का 1 2 3 4 चार नंबर प्रिंट, ठीक है। और बताइए हम लोग का सब प्रिंट का काम है ये। इसका इसका ऊपर के साइड से इसे सोल्डिंग करना पड़ेगा। तो ये हम लोग का ग्राउंड है, तो ग्राउंड का प्रिंट हम लोग का ग्राउंड ही देना है, ठीक है। इस जगह पे देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो ये हम लोग का हो चुका है। अब चलिए इसको मैं क्या करूंगा, इस जगह पे सोल्डिंग करना पड़ेगा। चलिए मैं इस जगह पे इसको सोल्डिंग कर दूंगा।
तो देखिए दोस्तों, जिस जिस स्क्रीन पे यदि सोल्डिंग ना पकड़े, ठीक है, उसको भी तरीका बताऊंगा आपको कौन सा क्या करना पड़ेगा, लेकिन ठीक है। इस जगह पे हो गया। और भी जगह पे है ना। तो इस जगह पे देखिए, इस जगह पे सोल्डिंग हो चुका है, ठीक है। और आपको कौन सा क्या पर सोल्डिंग करना, देखिए, इस स्क्रीन से लेके बीच वाला तो इस जगह पे सोल्डिंग करूंगा, इस जगह पे, ठीक है। चलिए मैं इसको सोल्डिंग करता हूँ इस जगह पे। इसको ग्राउंड देना पड़ेगा, इस जगह पे यदि ग्राउंड ना मिले तो ये हम लोग का मतलब चलेगा ही नहीं, लेकिन तो इसको मैं वायर ले लेता हूँ, ठीक है। इस जगह पे एक, तब जगह हम लोग का दो। चलिए इस जगह पे मैं वायर इस जगह से एक प्रिंट ये वाला है, इस जगह पे तो वो है, तो इस पे जंपर मैं करूंगा इस जगह से। तो आप इस जगह पे जंपर छोटा भी कर सकते हैं, तो इस जगह में वायर ले बड़ा हो गया तो कोई बात नहीं, ठीक है। ठीक है, तो ये हो गया। इस जगह पे थोड़ा दिक्कत है। तो इस जगह पे हो गया दोस्तों कंप्लीट, ठीक है। अब चलिए इसको आपको इस जगह पे चेक करवा को दिखाऊंगा। तो सबसे पहले इसको क्या करूंगा, देखिए, ये तो वायर इस जगह से टूट गया है।
तो देखिए तो आपको बताना चाहूंगा, ये जो वायर है ये वायर कौन सा है वो भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो ये वायर हम लोग का ग्राउंड है, ठीक है। तो जो हम लोग का ग्राउंड यहीं से लिया गया है, मतलब इसका, तो जहां से लिया गया मैं वहीं पर रह दूंगा। और इस जगह पे देखिए ये जो है, ये हम लोग का पहले इस जगह पे टूटा हुआ था, तो इसको मैं इस जगह पे सोल्डिंग करूंगा। ये हम लोग का मेन वायर है, मतलब इसका 5 वोल्ट आता है यहीं से। तो चलिए इस जगह पे इसको सोल्डिंग कर दूंगा। और सॉरी, इस जगह पे थोड़ा सा, तो यही हम लोग का कंप्लीट हो गया दोस्तों, ठीक है। अब बारी है कौन सा, ये हम लोग का ऑडियो का, ठीक है। तो ऑडियो का वायर आप इस जगह पे देखिए, चलिए मैं इसको निकाल लेता हूँ यहीं से। चलिए इसको मैं दूसरा वायर लगाऊंगा। तो ये रहा दोस्तों इसका 3 वायर, ठीक है। 3 मतलब इसका, ये हम लोग का कनेक्टर। तो देखिए हम लोग का बीच वाला हम लोग का ग्राउंड है, और दोनों ही हम लोग का ऑडियो लिए लिए है, ठीक है। तो देखिए इस जगह से जो हम लोग का लगा है, इस जगह से ऑडियो, तो इसको मैं इसको निकाल देता हूँ। तो इसके जगह पे हम लोग का ये वाला लग जाएगा। तो ये लग गया, ठीक है। और इस जगह पे लग जाएगा ये वाला। तो ये हो गया। और देखिए ये जो वायर है हम लोग का इस जगह से हम लोग का ग्राउंड के लिए हो जाएगा, ठीक है। जैसे हम लोग का था पहले, मतलब वैसा ही मैंने इसको कर दिया, ठीक है। अब चलिए इस जगह पे क्या करूंगा, इस पे स्पीकर, तो इसको मैं आपको स्पीकर कनेक्शन करके दिखाता हूँ। इस पे हम लोग का आवाज नहीं आ रहा था। ठीक है तो चलिए मैं इसको सप्लाई देता हूँ अब। तो इस पे आपको सुनाई दे रहा होगा लेकिन, ठीक है। चलिए मैं, तो ये आपको ग्राउंड इस जगह पे देने से हम लोग का हो जाएगा। ठीक है, तो आपको इस जगह पे स्पीकर माइक के पास लेके चलता हूँ, ठीक है। इस जगह पे देखिए, FM mode, AUX mode. अब देखिए दोस्तों इस जगह पे हमिंग आपको सुनाई दे रहा है लेकिन, ठीक है। अब ये क्यों हमिंग सुनाई दे रहा है वो आपको बता देता हूँ, ठीक है। देखिए इस जगह पे जो हम लोग का भी इसके बॉडी के साथ अभी इस जगह पे फिक्स नहीं है, ठीक है। इसलिए हम लोग का हमिंग दिखाई दे रहा है लेकिन, और सुनाई भी दे रहा है लेकिन, ठीक है। और ये यदि हम लोग का यदि बॉडी के साथ यदि टच हो जाए तो ये हम लोग का लेकिन फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको फिक्स करके आपको दिखाता हूँ। तो इसको मैं बंद करता हूँ अभी, इसको मैं बंद कर दिया, ठीक है। तो ये हम लोग का कंप्लीट हो चुका है दोस्तों, ठीक है। तो ये हम लोग का कोई भी दिक्कत है नहीं इस पे। और जो हम लोग का प्रिंट जो हम लोग का टूट गया था, बात छूट गया था उस जगह से, ठीक है। तो इसको भी मैं सोल्डिंग मैंने कर लिया, कोई भी दिक्कत है नहीं, ठीक है। अब चलिए मैं एक बार मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ। देखिए, AUX mode, Bluetooth mode. ठीक है, कुछ भी हमिंग अभी इस जगह पे है नहीं, मतलब इसको मैंने टच कर दिया, मतलब इसका, ठीक है। तो बढ़ देखिए साहब, आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा तो कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर कमेंट करना ना भूलें। नया टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, ठीक है। आज की वीडियो इतना ही, इसको मैं बॉडी टच कर लूंगा, बाद में इसको फिक्स कर लूंगा, ठीक है। तो चलिए।